बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। पंजाब फूड सीक्रेट में खुश आमदीद। आज एक नई डिश के साथ ज़ुनैर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम जो डिश बनाने जा रहे हैं वो जायके के साथ साथ आपकी सेहत के लिए भी इंतहाई मुफीद है। आज की डिश है सूखी अदरक की कड़ी, जो बनाना बहुत आसान है। इसे घर में ज़रूर ट्राई करें। अदरक बहुत फ़ायदेमंद है। हमारे चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करें और साथ दोस्तों को भी शेयर करें। बेल के बटन को भी ज़रूर दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो आइए शुरू करते हैं। जो इसमें अज्जा शामिल होंगे वो हैं खुश्क अदरक, लहसुन, ताज़ा अदरक, प्याज, हरी मिर्च, नमक, काली मिर्च, हल्दी, दूध, हरा और पिसा हुआ धनिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले अदरक शामिल करेंगे, अच्छी तरह पीस लेंगे। पास का अब ये बारीक पिस चुकी है। लहसुन शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताज़ा अदरक डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक और सारे मिक्स कर। प्याज शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनको अच्छी तरह मिक्स करना है। सब्ज़ मिर्ची, हरी मिर्च शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमक शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काली मिर्च शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल्दी शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुश्क धनिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसका पेस्ट बन जाएगा।
कर दे, मिक्स कर। पेस्ट तैयार हो चुका है। अब हम ची में ऑयल शामिल करेंगे और वो पेस्ट ऑयल में डाल देंगे। दोस्तों हमारे चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करें, दोस्तों को भी शेयर करें। देखिए मेडल पे ले। पानी अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे बस। और ये ध्यान रहे कि ये लगने ना पाए। चेहरा सा जब अच्छी तरह भुन जाए तो इसमें तकरीबन 2 गिलास पानी और शामिल करेंगे।
अब इसमें दूध शामिल करेंगे। आपकी मज़ेदार और सेहत से भरपूर अदरक की कड़ी तैयार। आखिर में इस पे धनिया छिड़केंगे। ये घर में भी ट्राई करें, बनाने में बहुत आसान और खाने में बहुत मज़ेदार है। इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ दोबारा हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।